स्वागत है जी आपसे हमारी एक और नई वीडियो के अंदर। तो कैसे हो आप लोग? आई होप सभी अच्छे हो। ट्रैक्टर अपना बाहर आ चुका है भाई, पीछे आप देख सकते हो। लुक चेक करा दी जाए। 1 2 एंड 3 क्लोजिंग करो चेक। क्या बात है जी, क्या बात है। ट्रैक्टर आके तो देखो भाई कितना ऊंचा हो रहा। मौज होगी भाई, मौज मौज मौज। लेकिन ये साला कर क्या रहा है यहाँ पे? अभी मजा आएगा ना भिड़ो। अमेरिका क्या कहता था? क्या हो तुम? आज हम कहते तू क्या है बे? हमें रुको जरा, सबर करो। बोला धक्का मुक्की नहीं करने का, आराम से लेने का। हाँ शाबाश बेटा, बहुत बढ़िया। मजा आएगा ना भिड़ो। Oh my God!